शाम होते ही ठंडी हवाओं से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। यजमान के शहरियों ने फिश फ्राई का रुख कर लिया, जहां शहरी ठंडी ठंडी हवाओं में गर्मा गर्म मछली फ्राई से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। मजीद बात करेंगे शेख वसीम अली से। जी वसीम अली, बताइएगा लोग किस तरह एंजॉय कर रहे हैं? यजमान का मौसम अला सुबह से इंतहाई खुशगवार है और आसमान पर बादलों का राज है और वक्फे वक्फे से हल्की हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला भी शुरू से जारी है। और शाम के वक्त तेज़ हवाओं के साथ मौसम मज़ीद सर्द हो गया है और सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए शहरियों ने इस वक्त जितने भी फ़िश पॉइंट हैं और गर्म सौगात जो हैं उनको खाने के लिए जितने भी स्टॉल्स हैं वहाँ का रुख कर लिया है। शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बताइएगा जी, आप आज ठंडी हवाओं में यजमान के फिश पॉइंट पर एंजॉय करने क्या कहेंगे इस हवाले? जी माशाल्लाह से जैसा कि आपको पता है कि सुबह से यजमान का मौसम बहुत ही खुशगवार है। इसी वजह से हम दोस्तों ने सबने सोचा कि हम ना क्यों ना फिश का फ्राई जाके उनका मज़ा ले और जाके बारबेक्यू का मज़ा ले। मौसम के लिहाज से आप जानते हैं कि सुबह से सूरज नहीं निकला, इतनी तेज़ हवाएं चल रही हैं और रात से भी और शाम के वक्त भी कुछ बारिश का भी मौसम बना है और मौसम माशाल्लाह बहुत खुशगवार है, जिसकी वजह से हम स्टॉल पे आए हैं और फिश फ्राई का मज़ा लिया और ये खाया है। और उसके बाद बारबेक्यू भी हमने खाया है। ये आपके सामने देख सकते हैं कि मौसम के लिहाज से माशाल्लाह ये दुकान जो स्पाइसी वाली, इनके साथ बहुत अच्छी फ़िश भी ये देते हैं और माशाल्लाह बहुत स्पाइसी और बारबेक्यू जो उनका है वो बहुत अच्छा है, टेस्ट किया हमने। ये दोस्त भी हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी साथ आए हैं। शाम से हम इंजॉय कर रहे हैं मौसम माशाल्लाह। जी बिल्कुल, दोस्तों के साथ प्लान बनाया है कि ठंडे ठंडे मौसम को, ठंडी ठंडी हवाओं को और बादलों से भरे आसमान के इस मौसम में गरम गरम चटपटी ग्रिल फिश और दीगर जितने भी इसकी रेसिपीज हैं उनको खाने के लिए, एंजॉय करने के लिए शहरी इस वक्त जो है बिल्कुल, शहरी ठंडी और सर्द हवाओं में गर्मा गर्म मछली फ्राई से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। वसीम